नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश कर रहा हूँ अडुल्सा प्लस कफ सिरप का रिव्यू। दोस्तों, अडुल्सा प्लस कफ सिरप सभी मेडिकल स्टोर्स में अवेलेबल है। ये सपट का प्रोडक्ट है। दोस्तों, ये कंप्लीटली आयुर्वेदिक फॉर्मूला है खांसी के लिए। अडुल्सा प्लस एक अल्टीमेट आयुर्वेदिक सॉल्यूशन है आपकी एंटायर फैमिली के लिए। ये इंस्टेंट रिलीफ देता है फ्रॉम थ्रोट इन्फेक्शन। सर्दी खांसी के लिए एक लाभकारी है। ये अस्थमा के लिए एक बेहतर दवा है। ब्रोंकाइटिस की परेशानी इससे रेगुलर पीने से कम होती है। ये गले की खराश के लिए उत्तम दवा है। अगर आप कंफ्यूज हो कि वेट कप में या ड्राई कप में कौन सी दवा लिए जाए या दी जाए, तो एम्पिरिकली आप दे सकते हो या ले सकते हो। दोस्तों, अडुल्सा प्लस कप सिरप सपट का फॉर्मुलेशन ही है। ये सेफ है क्योंकि ये आयुर्वेदिक है। ये नॉन नार्कोटिक है, नॉन अल्कोहलिक है। ये फास्ट रिलीफ मिलती है इससे। बाकी सभी कप सिरप में ड्राउजीनेस का साइड इफेक्ट होता है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों, अधिक मात्रा में सेवन से जलन या उल्टी हो सकती है, इसलिए बराबर मात्रा में दवाई लें। इसमें है अडुल्सा, तुलसी और हल्दी। कफ से ये आराम देता है। कंठकारी एक कफ को बाहर निकालता है। इसे पीने से पहले जरूर हिलाएं। इसमें जो यष्ट मधु है, ये सोर थ्रोट के लिए बेहतर दवा है। सोर थ्रोट से रिलीफ देता है। दोस्तों, ये अफोर्डेबल भी है। इसकी कॉस्ट है सिर्फ 65 रुपीज़ फॉर 100 ml। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।